एक तरफ हम भारत को विश्व गुरु बनाने की बात कर रहे हैं, एक तरफ हम बात कर रहे हैं कि भारत एक विकसित भारत बनने वाला है, लेकिन उस विकसित भारत की तस्वीर क्या है? विकसित भारत बनाना तो दूर की बात है, अभी तो भारत के अंदर जो जाति और धर्म के नाम पर सरकार के संरक्षण में जहर घोलने का काम किया जा रहा है। खुलेआम धर्म के नाम पर, जाति के नाम पर नफरत देश में बढ़ाई जा रही है। अगर देश में इसी तरह नफरत बढ़ेगी, जाति के आधार पर, धर्म के आधार पर हत्याएं होंगी, तो विश्व गुरु बनना तो दूर की बात है। जितना भारत पिछले आजादी के बाद जितनी तरक्की भारत ने 70 सालों में की, केंद्र सरकार के नेतृत्व में, मोदी जी के नेतृत्व में, ये भारत फिर से 14वीं शताब्दी में चला जाएगा। और दुख की बात तो यह है कि योगी जी ने मोदी जी को भी पीछे छोड़ दिया। योगी जी सत्ता का इस्तेमाल, संसाधनों का इस्तेमाल, पुलिस का इस्तेमाल खुलेआम जनता को कुचलने में, दलितों, पिछड़ों, आदिवासी और माइनॉरिटीज को कुचलने में कर रहे हैं। जहां एक तरफ वो बात करते हैं नो टॉलरेंस पॉलिसी है, उत्तर प्रदेश की सरकार ने ही बुलडोजर खोज निकाला, लेकिन वो बुलडोजर अक्सर जाति और देखकर चलता है। जब दलित के ऊपर उत्पीड़न होता है तो वो बुलडोजर नहीं चलता। यहां तक कि पुलिस जितनी एक्टिव दिखनी चाहिए वो नहीं दिखती। अभी आपने देखा होगा, 4 दिन पहले की बात है, लगभग 4 से 5 दिन पहले उत्तर प्रदेश के मेरठ जिले के सरधना थाने के तहत एक लड़की अपनी मां के साथ जंगल में जा रही थी काटने के लिए, और वहां लड़की को खुलेआम उठा लिया गया। मां जब अपनी बच्ची को बचाने के लिए आई तो उसको बलकटी से काटकर उसकी हत्या कर दी। और हम लोग जब वहां मिलने के लिए, पीड़ित परिवार को सांत्वना देने के लिए परसों गए, तो मेरठ टोल पर हमें रोक लिया गया और वहां एक डिप्टी एसपी ने हमें आके प्रॉमिस किया कि आधे घंटे के बाद हम आपको पीड़ित परिवार से मिलवा देंगे, अपने साथ लेके चलेंगे, आप हमें आधे घंटे का टाइम दीजिए। हम लोगों ने उनको आधा घंटे की बजाय पूरे 2 घंटे का टाइम दिया। फिर एसपी साहब आए, एडीएम साहब आए और उन्होंने कहा हम आपको नहीं जाने देंगे। उन्होंने पूरे क्षेत्र को छावनी बना दिया। यानी उत्तर प्रदेश की पुलिस इतनी ताकत अगर गुंडों को समय पे गिरफ्तार करने में और सजा दिलाने में लगाए, जितनी ताकत वो विपक्ष के लोगों को, पीड़ित परिवारों को सांत्वना देने जाने से रोकने पे लगाती है, तो मैं समझता हूं इस तरह के जुल्म हो ही ना।